हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बेस्ट हेल्थ इंडिया। फ्रेंड्स, आज के वीडियो हम बात करने वाले हैं साइनोसाइटिस के लक्षण, कारण और इसके इलाज के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स, नाक की नली के आसपास की कैविटी यानी गुहा में इन्फ्लामेशन हो जाना साइनोसाइटिस कहलाता है। साइनोसाइटिस में नाक की हड्डी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से जुकाम रहता है। साइनोसाइटिस होने का मुख्य कारण जो है वायरल एंड बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जिसमें कि स्ट्रेप्टोकोकस और इन्फ्लुएंजा और स्ट्रेप्टोकोकस एनोरोबिक बैक्टीरिया। साइनस होने का कारण एलर्जी भी होते हैं। साइनस का ट्रामा, नजल ट्यूमर। साइनोसाइटिस का लक्षण हेडेक यानी सिर दर्द, फेशियल पेन यानी चेहरे पर दर्द, नाक का बहना और नाक बंद रहना, छींके आना, साइनस प्रेशर, इन्फ्लामेशन ऑफ ईयर। साइनोसाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले ब्लड टेस्ट TLC और DLC करना चाहिए और नाक का एक्सरे करना चाहिए। साइनोसाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले स्ट्रीम यानी भाप देना चाहिए। टेबलेट एजिथ्रोमाइसिन 500 mg, एक टेबलेट दिन में 3 से 5 डेज तक देना चाहिए। एजिथ्रोमाइसिन के जगह क्लाबाम 625 mg टेबलेट भी दिया जाता है। यह टेबलेट सुबह शाम दिया जाता है 5 से 7 डेज तक। उसके बाद एंटीबायोटिक इंजेक्शन ट्रैक्सोल एस, जिसमें सेफ्ट्रिएक्सोन और सेल्बेक्टम मिला होता है। यह इंजेक्शन एक दिन में एक टाइम लगाना चाहिए 5 से 7 डेज तक। अगला मेडिसिन मोन्टिना एल टेबलेट एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन है, जिसमें कॉम्पोजिशन लेवोसिट्रिजिन एंड मोन्टेलुकास्ट है। मोन्टिना एल टेबलेट सुबह शाम दिया जाता है। विटामिन टेबलेट A to Z दिन में एक टेबलेट देना चाहिए। बुखार दर्द होने पर पैरास्टामोल टेबलेट दिया जाता है दिन में 2 से 3 टाइम। ज़रूरत पड़ने पर नज़ल स्प्रे भी दिया जाता है। ये सभी दवाई उपयोग करने से गैस, एसिडिटी, उल्टी ना हो, इसके लिए पेंटॉप डी सुबह खाली पेट दिया जाता है। फ्रेंड्स, कोई सवाल हो कमेंट जरूर करें। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।